आग लगाने का भी नहीं, हाँ तेल डालने का भी नहीं, और एक प्रीमेडिटेशन ऑफ फाइन कुछ भी नहीं, छोटी सी बात को सिमुलेट करके इतना से आपका हस्बैंड नहीं होता तो सास को हैंडल कर लेती। झगड़ा नहीं था कि उसको कितना भी बड़ा हो, लेकिन मारने का तरीका तो इससे भयानक हो भी नहीं सकता। नाम स्वयं से मेरी सास प्रेम भाई पति राकेश ने दिनांक 3/10/12 को रात्रि में लगभग 2 बजे मेरे कंधे पर से मिट्टी का तेल डालकर सास प्रेम भाई नारे लगी। मिट्टी का तेल किसने डाला? किसने आग लगी थी? मेरी सास प्रेम भाई ने मेरे ऊपर मिट्टी का तेल डाला। मेरे पति ने मुझे पकड़ रखा था। मिट्टी का तेल डालने के बाद सास ने माथे से आग लगा दी। तुम्हारा सास पति से झगड़ा हुआ था? हाँ, मेरा दिनांक 3/10/12 को पति से विवाद हो गया था। क्यों हुआ था? मेरा पति राकेश कहता था मेरे पास मत सोया कर, मुझे नींद नहीं आती। पहले भी एक बार इस बात पर झगड़ा हुआ। दिनांक 3/10/12 को रात में झगड़ा हुआ। पति कमरे का दरवाजा खोलकर मार रहे थे तो मेरी सास उठ कर आ गई और मेरी सास पति ने मिलकर मिट्टी का तेल डालकर आ गई। सेकंड एप्लीकेशन सस्पेंस। फर्स्ट कब डिस्कस हुई? फर्स्ट विड्रॉ हुई 9/9/2021। 9/9/21। हाँ, एक साल भी नहीं, एक साल में ही लगा दिया नहीं, उस समय 10 साल में कुछ महीने कम पड़ता था। ये 18/8/2013 से जेल में पड़ा। नहीं, 28/11/2012। अरे भाई सर्टिफिकेट आप ही ने लगाया। जेल अभिलेखानुसार दिनांक 18/8/2013 से वर्तमान तक बंदी इस जेल में। ये आप ही का सर्टिफिकेट? हाँ, 28/11/12 से 5/8/13 तक, कि 6/8/13 से कंटिन्यू। डेट ऑफ द अरेस्ट राम भाई? नहीं, क्या नाम? राकेश। राकेश। ये इसका प्रेम भाई का क्यों लगाया है? राकेश की लगाया। किसकी बिल लगाई? राकेश की। राकेश की लगाई सर्टिफिकेट प्रेम भाई। आईए नंबर 476/23 के साथ में लगाया सर्टिफिकेट। और उसमें तो ऐसा लिखा नहीं कि लिबर्टी टू रिपीट आफ्टर 10 साल की लिबर्टी। हाँ, लिखा नहीं है ऑर्डर। ऑर्डर डेटेड 9/9/21। लिखा 10 साल बाद। 10 साल का 9/9/21 जी। With liberty to renew after completion of any of actual sentence। क्या है मैटर? इनसे 34 में सजा है। ऑल द विटनेस आर होस्टाइल, द कन्विक्शन बेस्ड ऑन टाइम केस। और चिल्ला के मारा। क्या रिलेशन था इसका सुशीला से? ये हस्बैंड है। मदर इन लॉ की जय लाल की जो दीदी है, जो दीदी है, उसमें भी टोटल एलिगेशन तो मदर इन लॉ की है, लेकिन इसको अपनी लिमिट जरा छोटी सी बात कर लेते कि ये सीरोलिंग करती थी तो उसने कहा कि मेरे पास मत सोया था, मुझे नींद नहीं आती। छोटी सी बात पे झगड़ा हुआ। मैं रीड दीदी पढ़ी। नाम स्वयं से मेरी सास प्रेम भाई पति राकेश ने दिनांक 3/10/12 को रात्रि में लगभग 2 बजे मेरे कंधे पर से मिट्टी का तेल डालकर सास प्रेम भाई नारे लगी। मिट्टी का तेल किसने डाला? किसने आग लगी थी? मेरी सास प्रेम भाई ने मेरे ऊपर मिट्टी का तेल डाला। मेरे पति ने मुझे पकड़ रखा था। मिट्टी का तेल डालने के बाद सास ने माथे से आग लगा दी। तुम्हारा सास पति से झगड़ा हुआ था? हाँ, मेरा दिनांक 3/10/12 को पति से विवाद हो गया था। क्यों हुआ था? मेरा पति राकेश कहता था मेरे पास मत सोया कर, मुझे नींद नहीं आती। पहले भी एक बार इस बात पर झगड़ा हुआ। दिनांक 3/10/12 को रात में झगड़ा हुआ। पति कमरे का दरवाजा खोलकर मार रहे थे तो मेरी सास उठ कर आ गई और मेरी सास पति ने मिलकर मिट्टी का तेल डालकर आ गई। आग लगने पर मेरे ससुर चाचा ससुर बने थे। मुझे बताया राकेश सास ससुर तथा चाचा अस्पताल क्यों लाया? पति राकेश सास ससुर तथा चाचा ससुर है तो आपका एलिगेशन। आग लगाने का भी नहीं, तेल डालने का भी नहीं, और एक प्रीमेडिटेशन ऑफ फाइन कुछ भी नहीं, छोटी सी बात को सिमुलेट करके इतना से आपका हस्बैंड नहीं होता तो सास को हैंडल कर लेती। कोई इतना बड़ा झगड़ा नहीं था कि उसको कितना भी बड़ा, लेकिन मारने का तरीका तो इससे भयानक हो भी नहीं सकता। पहला डीडी हुआ वो उसमें तो उन्होंने कहा कि मैं कुछ जल्दी, बट कोर्ट ने कहा कि आपकी उपस्थिति में उसने इसको माना नहीं। सेकंड डीडी माना, इसमें जो डॉक्टर का सर्टिफिकेट आप साइड में देखेंगे, चाहे जी से जी लिखा हुआ, पेशेंट इज नॉट इन ए कंडीशन फॉर गिविंग स्टेटमेंट, बट वो नॉट काट के पेशेंट इज इन कंडीशन फॉर गिविंग स्टेटमेंट। क्रॉस पूछा होगा तो बताया होगा। आईओ को पूछा, उसने कहा कि मैं सिग्नेचर
डॉक्टर से भी पूछा होगा, सिग्नेचर किया उसके ऊपर? इनिशियल 100% बात, 100%। 95 बताया। बहुत तो पकड़ के दिलाएंगे 90। बट ऐसा और उसको झूठ बोलना था तो ससुर के खिलाफ भी बोल सकते थे, उसको तो बचाया, बल्कि लिखा कि ससुर ने बचाया मेरे को। हाँ, ससुर भी घर में ही थे, साथ सब घर में बचाया, जिसने बचाया उसने सही बोला। अगर उसको फॉल्सली इम्प्लीकेट करना था तो उनको भी करती। पर ऐसा कोई इतना वो कोई 498 का भी कोई एलिगेशन नहीं, कोई दहेज कोई बात भी नहीं, छोटी सी बात है थी कि बस मर्डर में 498 लगाना जरूरी है, 300 तो काफी है। 10 साल हो गए और रिमिशन से 14 साल हो गए। और 2013 कोई इतना झगड़ा नहीं कि उसको मार दिया जाए। एक छोटा फिर आपके में झगड़ा हुआ है। यही तो आपसे पूछ रहे, इतने छोटे से झगड़े में ऐसे क्यों मार रहे? बाकी जो दीदी है, जो उसकी PWC उसकी कातिल का जो स्टेटमेंट है, उनका कहना है कि दीदी उन्हें थी। मदर इन लॉ भी जेल में? नहीं, उनकी पहले जानते हैं। कब? अभी कोरोना में 29/6/2020। 29/6/2020। अच्छा, उसके 10 साल में 66 ईयर्स एज है, लेडी है, 10 ईयर्स में उसको दिए थे लेडी को। इसके भी 10 तो हो गए, 13 की अपील। फाइन, सजा होगी तो वापस फिर चला जाएगा। घटना 2012 mother-in-law against the allegation of pouring kerosene and putting a fire has been granted suspension of sentence after completion of case. The allegation against the that court would he is also completed 10 years. While order stated 9/9/20, this court has granted liberty. Received the application after completion. Or he is completed. This appeal of 2000 like application suspended. Speak that he is so it is close in the power.